हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मिस मील मेविन। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करेगी। तो चलिए स्टार्ट करते इसे बनाना। सबसे पहले हमने एक बर्तन में लिया है 1.5 गिलास पानी और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1.5 चम्मच अजवाइन और मैंने यहाँ पे 3 लौंग ऐड किए हैं। तेज पत्ता, तुलसी की पत्तियाँ, काली मिर्च पाउडर मैंने आधी चम्मच ली है। आप चाहे तो साबुत काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी, दालचीनी, अदरक के मैंने यहाँ पे स्लाइसेस कर लिए, जीरा, और मुनक्का। और इन सबको हम लगभग 10 मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही फ़ायदेमंद ड्रिंक है और आपकी इम्यूनिटी को भी ये स्ट्रॉन्ग करती है। साथ ही साथ वेट रिड्यूस करने में भी ये बहुत हेल्पफुल है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें घर पे। और अभी इस टाइम में कोरोना वायरस भी है तो ये बहुत ही ईज़िली आप घर पे बना सकते हैं इस काढ़े को और अपने फैमिली के साथ इसे पी सकते हैं। तो ये 10 मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसे एक मग में स्ट्रेनर की हेल्प से हम इसे छान लेते हैं। और आप इसे लेमन और हनी के साथ सर्व कर सकते हैं। वो बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक माय वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।